हाय गाइस। मेरे पास हंटर 350 है। काफ़ी बार यहाँ से आवाज़ आ रही थी जब भी कहीं खड्डे वगैरह में जा रही थी, जंप कर रही थी, तो यहाँ से आवाज़ आ रही थी। मैं सर्विस सेंटर 2-3 बार विज़िट किया, लेकिन वो कभी लेग गार्ड टाइट कर रहे थे, कभी यहाँ पर कुछ टाइट कर रहे थे, लेकिन प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही थी। फिर फाइनली मैंने मेरे फ्रेंड को दिखाया, वो भी मैकेनिक है, तो उन्होंने ये रॉड टाइट की। यहाँ पे एक रॉड आता है जो आपके लेग गार्ड को और जो फ्रेम है, मेन फ्रेम है बाइक का, उसको थ्रू एंड थ्रू इंजन की बॉडी से होकर जाता है। तो बैक साइड में जो साइलेंसर है उसकी वजह से वो लोग टाइट नहीं कर पाए थे उसको। उसने साइलेंसर खोला और फिर टाइट किया, तो मेरी जो आवाज़ आ रही थी वो उसकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। अगर आपको भी ऐसी आवाज़ आ रही है तो मेक श्योर कि ये जो रॉड गया हुआ है वो सर्विस सेंटर वाले जब लेग गार्ड लगा रहे हो तो आप अच्छे से टाइट करवा लीजिए, क्योंकि बहुत बार लोग साइलेंसर खोलते नहीं है, जो कि साइलेंसर पूरा पीछे तक खोलना पड़ता है उसको।